इंसानी दिल सही से काम करता रहे, इसके लिए खून की रगों का साफ रहना बहुत जरूरी है। अगर छोटी छोटी एहतियाती तदाबीर बरती जाएं तो ये खून की रगें साफ रह सकती हैं। आज हम आपको खून की रगें साफ रखने वाली 7 चीजों के बारे में बताएंगे जो बाआसानी दस्तयाब हैं। सबसे पहली चीज है लहसुन। जदीद तहकीक से ये बात साबित हुई है कि लहसुन अमराज़े कल्ब, लोअर ब्लड प्रेशर से बचाता है। न सिर्फ ये बल्कि हमारे जिस्म में एथेरोस्क्लेरोसिस को भी कम कर देता है, जिसकी वजह से हमारी रगों में खून बाआसानी गर्दिश करता रहता है। हल्दी न सिर्फ कोलेस्ट्रॉल को कम करती है बल्कि हमारी रगों में किसी भी ग़िज़ा को चिपकने से रोकती है। अदरक में न सिर्फ एंटीऑक्सीडेंट होते हैं बल्कि अदरक जबरदस्त इंसदादे सोजिश का भी काम करती है और इसमें ऐसे मुरक्कबात पाए जाते हैं जो हमारे दिल की खुसूसी हिफाजत का काम करते हैं। न सिर्फ ये बल्कि ये कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी मौसर साबित होती है। लीमू। जदीद तहकीक ने ये बात साबित की है कि अमराज़े कल्ब में मुब्तला लोगों के लिए निहारमू पानी में लीमू का इस्तेमाल बेहद फायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि लीमू न सिर्फ ब्लड कोलेस्ट्रॉल की सतह कम करता है बल्कि इसके साथ साथ रगों को भी मजबूत करता है। दालचीनी में मौजूद कुदरती अज्जा न सिर्फ खून को पतला रखते हैं बल्कि रगों में तेजी से गर्दिश करने में भी बहुत मदद देते हैं। तिल। ये बंद रगों को खोलने में मददगार साबित हो सकते हैं। जदीद तहकीक से ये बात सामने आई है कि तिल बढ़ते हुए स्क्लेरोसिस को रोकने में मददगार साबित हो सकते हैं। अनार का जूस। इसमें एंटीऑक्सीडेंट के साथ साथ प्यूरिक एसिड से भरपूर जो रगों में ग़िज़ा की रवानी को यकीनी बनाता है। न सिर्फ ये बल्कि इसमें मैग्नीशियम और सेलेनियम जैसे अज्जा भी मौजूद होते हैं जो दिल की सेहत के लिए बहुत कारगर साबित हो सकते हैं।